क्या आपको पता है हम सभी अपनी लाइफ में दारू ज़रूर पीते हैं, वो भी एक शराबी से भी ज़्यादा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ऐसी इन्फॉर्मेशंस के लिए वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एक्चुअली जब हम कप सिरप पीते हैं तो उसके अंदर 40% अल्कोहल होता है, जबकि नॉर्मल वाइन के अंदर 6 से लेकर 12% तक अल्कोहल होता है। तो हुए ना हम शराबी से भी बड़े शराबी। कैसी लगी है इन्फॉर्मेशन कमेंट सेक्शन में बताएं।